अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे होम्यो मेडिसिन जिंजबार के बारे में, जो कि अदरक से बनाई जाती है। इसे सर्दियों में होने वाले गले के मसाइल, गले की खराश, गले की बंदिश, गले की सोजिश और खांसी वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जिंजबार मदर टिंचर के 20 कतरे सुबह, दोपहर, शाम 1 कप नीम गर्म पानी में इस्तेमाल करें, बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। इसके अलावा आप एक कम्बिनेशन इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें 4 मुख्तलिफ मेडिसिन को मिलाकर इस्तेमाल करना है। जेस्टेशियम मदर टिंचर, एक्नेशियम मदर टिंचर, जिंजबार मदर टिंचर और ओसिमम मदर टिंचर, इन चारों को बराबर मकदार में मिलाकर सुबह, दोपहर, शाम इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा।